ये हमारे पास एक कॉर्क का 1000 कीबोर्ड आया है डेड कंडीशन में। ये देखिए, ये ऑन नहीं हो रहा है। इसमें कितना भी लगा रहे हैं ऑन, बस थोड़ा सा ऑन होकर बंद हो जाता है। तो इसमें अभी हम देखेंगे क्या प्रॉब्लम है और प्रॉब्लम सॉल्व कर करके आपको दिखाएंगे। इसको चालू करके देखिए, ये ऑन नहीं हो रहा है, दबा रहे हैं। ठीक है दोस्तों, ये देखिए, ये ऑन नहीं हो रहा है। इसमें कितना भी लगा रहे हैं ऑन, बस थोड़ा सा ऑन होकर बंद हो जाता है। तो इसमें अभी हम देखेंगे क्या प्रॉब्लम है और प्रॉब्लम सॉल्व कर करके आपको दिखाएंगे। इसको चालू करके देखिए, ये ऑन नहीं हो रहा है, दबा रहे हैं। ठीक है दोस्तों, तो इसका ये जो है, ये मॉसफेट शॉर्ट हो गया था। ये रेजिस्टेंस ये हमने चेंज कर दिया है। अब हम इसको चेक करेंगे। ये हमने चेंज कर दिया है। अब हम इसको चेक करेंगे। और PA1000 ये बाजा हमारा ऑन हो चुका है। ये देखिए, लाइट आ गई है ये बटन में। बाजा हमारा बिल्कुल ऑन हो चुका है। ये देखिए, ये देखिए दोस्तों, आवाज़ भी आने लगी है इसमें। ऐसे किसी भी इंस्ट्रूमेंट को ठीक करवाने के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। जगदम्बा इलेक्ट्रॉनिक सेंटर भोपाल। थैंक यू दोस्तों।